कविता किचन मैथिली में अहाँ सबके स्वागत है। आइ हम बनाए बहुत पौष्टिक लड्डू। एक लड्डू रोज खाए से अहाँ के बाल बहुत घना हैत और चेहरा पर भी बहुत ग्लो आयत, यानी कि चमक आयत। ई लड्डू खेला से अहाँ के हड्डियों मजबूत हैत और अहाँ सबके थकान भी दूर हैत। तो चलू शुरू करै छी। तो ई लड्डू के अहाँ सब एक बेर बना कर जरूर ट्राई करब। तो अब हम गैस पर पैन चढ़ाएब। एहिमे डालब आधा कप मूंगफली। एकरा लगातार चलबैत रहब और मूंगफली के चटका तक भून लेब। एकरा छोड़ब ने, एकरा लगातार चलबैत रहब आ गैस पर मीडियम राखब। तो देखू मूंगफली चटका लागल है। तो अब मूंगफली के निकाल लेब एकटा बर्तन में। अब एहिमे डाल देब आधा कप बादाम। बादामों के 30 सेकंड के लिए भून लेब। गैस पर धीमी राखब और बादामों के लगातार चलबैत रहब। लगातार चलबैत बादामों के भून लेब। तो 30 सेकंड के लिए भून लेलहुँ हैं। अब बादाम के निकाल लेब। तो देखू हम बादामों के वह प्लेट में निकाल लेलहुँ हैं। अब एहिमे डाल देब 1/4 कप सूरजमुखी के बीज। एकरो 30 सेकंड के लिए भून लेब। एकरो लगातार चलबैत रहब। तो अब 30 सेकंड भ गेलै। तो एकरो निकाल लेब। एकरो एही बर्तन में निकाल लेब। अब एहिमे डाल देब 1/4 कप कद्दू के बीज। एकरो 30 सेकंड के लिए भून लेब। तो अब 30 सेकंड भ गेलै। तो एकरो निकाल लेब। अब एहि सबटा के कनी ठंडा हुआ देब। तो अब कनी ठंडा भ गेलै। अब एकटा जार लेब और सबटा के एहि जार में डाल देब। तो सबटा के हम जार में डाल देलहुँ हैं। अब एहिमे डालब 1/4 कप नारियल का बुरादा, 2 चम्मच पिस्ता और 1 कप गुड़ डाल देब। अब सबटा के पीस लेब। तो देखू हम सबटा के पीस लेलहुँ हैं। अब एकरा एकटा बाउल में निकाल लेब। ई लड्डू अहाँ के सब कुछ में फायदा करत। तो एकरा हम एकटा बाउल में निकाल लेलहुँ हैं। अब एहिमे डाल देब 2 चम्मच घी। अब एकरा बढ़िया से मिला लेब। तो देखू एकरा बढ़िया से मिला लेलहुँ हैं। अब एकर लड्डू बना कर तैयार कर लेब। देखू एना बना लेब। ई लड्डू ठंडा में खेला से बहुत फायदा करे छे। सर्दी जुकाम बुखार ई सब नहीं हुआ देत ई लड्डू खेला से। और शरीर में ताकतो बढ़िया मिले छे ई लड्डू खेला से। ई लड्डू के बनावे में कोनो ज़्यादा मेहनत भी नहीं छे। देखियो कते जल्दी ई लड्डू बन गेलै है आ खाऊ में बहुत टेस्टी लगे छे। ई लड्डू के बना कर अहाँ एयर टाइट डब्बा में भर कर रख लिया आ सब दिन एकटा का भर सर्दी खाओ तो बहुत फायदा करत। तो लिया बाते बात में हम सबटा लड्डू बना कर तैयार कर लेलहुँ हैं। तो अहूँ सब एहि ठंडा में अहिना लड्डू बना कर जरूर देखब और हमरा कमेंट क के बताएब कि लड्डू के रेसिपी अहाँ सबके केहन लागल।